अस्सलाम वालेकुम, मैं मसद फ़ातिमा। आज आपको देखिए गुर्दे फ्राई करने का तरीक़ा बताऊंगी। देखिए हमने गुर्दे ले लिए हैं, अब इसे अच्छे से हम कट करेंगे और अच्छे से धो लेंगे। ये देखिए हमने इस तरीके से गुर्दों को अच्छे से धो लिया है, छोटे छोटे पीसेस में हमने कट कर लिया है। आइए हम आपको बनाने का तरीक़ा बताएंगे। देखिए बहुत आसान रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिए आप। हमने एक बड़ा चम्मच तेल लिया है और हाफ डब्बी प्याज लिए हैं। अब इसे ब्राउन होने दीजिए। ये देखिए प्याज लाइट ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच। इसे अच्छे से ब्राउन होने दीजिए। ये देखिए लाइट ब्राउन हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी, नमक, इस तरीके से हम अच्छे से मिला लेंगे। इसमें डालिए लाल मिर्च पाउडर, आपको नमक और मिर्ची स्वाद अनुसार लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे, ये देखिए गुर्दे जो हमने धोकर रेडी रख कर लिए थे। अब हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे इस तरीके से। और साथ ही साथ डालेंगे हम इसमें हरा धनिया, ये देखिए पुदीना, इस तरीके से हम 5 मिनट तक इसी तरीके से हम भूनते रहेंगे। ये देखिए हमने इसे अच्छे से 5 मिनट तक भूना है। अब हम इसे ढककर धीमे पे रख देंगे 5 मिनट के लिए। ये देखिए गुर्दे अच्छे से अब तल चुके हैं, अच्छे से रेडी हो गए हैं। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही आसान रेसिपी है। आपके पास अगर हम जैसा धीमे पे और दम पे गलाए हैं गुर्दों को, अगर आपके पास नहीं गले तो आप हाफ कप पानी भी डालकर इसे गला सकते हैं। अब ये रेडी है, अब हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए गुर्दे फ्राई हो चुके हैं, अच्छे से तल गए हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, रोटी के साथ गरम गरम सर्व करिए। इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएंगे। मेरे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।